आज दिनांक 7/5/2025 तारीख। सायरन बजेगा बिहार में 7 बजे शाम में या अंधेरे हो जाएंगे। आप लोगों को डरने का कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए क्योंकि मोदी जी आप लोग के लिए जो भी करेंगे सही ही करेंगे। देश की किसी भी, आप देख रहे हैं बुलेट न्यूज़ बिहार और झारखंड, किसी भी जिला में सायरन बजता है तो डरने का कोई ज़रूरत नहीं है।